मान लिया जाए जुखाम है, जुखाम के लिए सौंठ, हल्दी, थोड़ा आंवला, तुलसी का पत्ता और उसमें थोड़ी काली मिर्च, थोड़ी लौंग और तुलसी पत्र और थोड़ा सा ना के बराबर गुड़ डाल करके इसका काढ़ा बनाएं और उस काढ़े को गरम गरम करके उसको बिल्कुल चाय की तरह पिएं। आप देखेंगे कि दिन में 2-3 बार आपने यदि ये काढ़ा ले लिया है तो निश्चित रूप से ये समझ लीजिएगा खांसी जुखाम कहाँ चला गया पता भी नहीं चलेगा।